फैक्ट नंबर 1, एक उल्लू उड़ते समय बिल्कुल भी आवाज नहीं करता। फैक्ट नंबर 2, हाथी बहुत कम फ्रीक्वेंसी लगभग 10 हर्ट्ज पर बात करते हैं। फैक्ट नंबर 3, वैज्ञानिकों के अनुसार डायनासोर पृथ्वी पर लगभग 6.5 करोड़ सालों तक जिंदा रहे थे। फैक्ट नंबर 4, बिल्ली के सूंघने की क्षमता इंसानों से 14 गुना तेज होती है। फैक्ट नंबर 5, तोते के पंख में प्राकृतिक तौर पर एंटी बैक्टीरिया पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 6, अन्य जानवरों की तुलना में गधी का दूध मानव के दूध से अधिक समानता रखता है। फैक्ट नंबर 7, नर और मादा गौरैया में रंग के आधार पर अंतर किया जा सकता है। फैक्ट नंबर 8, दुनिया भर में लोमड़ियों की 25 प्रजातियां हैं। फैक्ट नंबर 9, क्या सौवरी पक्षी अब तक कई इंसानों का शिकार कर चुके हैं। फैक्ट नंबर 10, उल्लू इंसानों से 10 गुना धीमी आवाज भी सुन सकते हैं।